Okay, thank you, Bhanu. So, hello everyone. Today we will discuss about the topic of module 4 that we are continuing. So, in this topic, today we will learn first about the average representation of power processing unit, and then we will see the mathematical model of the equation that are used in a DC drive. So, first, average representation of power processing unit. For the purpose of designing feedback controller, we assume that the DC bus voltage VD within the PPU, that is power processing unit, shown in figure A, is constant. So we'll go to figure A. Yes, thank you. So this figure, you see, we have assumed that the DC bus voltage VD within the PPU, it is taken as constant. Okay. It is for the purpose of designing of the feedback controller. So following average analysis karke, the average representation of switch mode converter is shown in figure 6b. Okay. So isi ka hum log average representation switch mode converter ka figure b mein dikhayenge. So go to figure b. Yes, figure b is showing the average representation of switch mode converter. It is done by following the average analysis. Yes. So in terms of DC bus voltage VD and triangular frequency waveform peak, that is V tri, the average output voltage VA with respect to time T of converter is linearly proportional to control voltage. Okay. So aapka jo bhi voltage hoga, average output voltage VAT, it is linearly proportional to the control voltage. Control voltage हम लोग VCT से denote कर रहे हैं, ठीक है? So KPWM, it is a, आप बोल सकते हैं, it is a proportionality constant. So VAT, it is equals to KPWM into VCT. So from here we can find KPWM equals to VD by V tri. ठीक है? VD आपका DC voltage था और V try आपका frequency, triangular frequency waveform का peak है, ठीक है? So this two equation will constitute your equation number 5. So KPWM is the gain constant of the PWM converter. ये आपका gain constant है. So in Laplace domain, the PWM controller and the DC-DC switch mode converter is represented by gain constant KPWM, that is shown in figure number C. So Laplace domain mein PWM controller or DC-DC switch mode converter ko represent kar rahe hum log by the KPWM, that is the gain constant, as shown in figure 6C. So go to figure C. Yes. So you can see isme hum log KPWM, it is showing the Laplace domain of the PWM controller and the DC-DC switch mode converter. Okay. So finally, agar hum log VAT ko abar Laplace domain mein likh rahe hain, it will be in S domain. So VAS, it is equals to KPW into VCS. VCS is your control voltage. So this will be your equation number 6. Am I audible? Yes, sir. Okay. So, yeah, VCS आपका Laplace domain है VAT का. VCS आपका Laplace transform है VCT का. VCT आपका control voltage है time domain में. The above representation is valid in linear range. Linear range के लिए valid होगा. मतलब control voltage, it is greater than equals to minus of V tri, and it is less than equals to V try, ठीक है? So इस linear range के लिए ये आपका, ये जो equation number 6 आपका valid रहेगा. So ये था हमारा average representation of PPU, power processing unit. Now we'll see the equation in the modeling of the DC machine and the mechanical load. Yes. So DC motor and the mechanical load are modeled as shown by the equivalent circuit in figure 7a
in which speed omega mt and the back EAT are assumed not to contain switching frequency components. So we will go to figure 7a. Yes. So यहाँ आप देख सकते हैं कि आपका एक डीसी मोटर है, उसमें मैकेनिकल लोड है, ठीक है। उसका इक्विवेलेंट सर्किट हम लोग इसमें दिखाए हैं फिगर 7a में, ठीक है, जिसमें कि आपका स्पीड ओमेगा एम टी है और बैक ईएमएफ आपका ईएटी है, ठीक है। इस दोनों को हम लोग अज्यूम किए हैं कि इट इज नॉट कंटेनिंग स्विचिंग फ्रिक्वेंसी कंपोनेंट्स, ठीक है, इसमें भी स्विचिंग फ्रिक्वेंसी कंपोनेंट्स नहीं है, ओके। The electrical and mechanical equation corresponding to figure A, इसके लिए जो भी equation आएगा that will be equals to VAT equals to EAT plus RA into IAT plus LA into D by DT of IAT, ठीक है। VAT आपका terminal voltage है machine का, DC machine का, EAT induced EMF है, RA resistance है, IA आपका current है, LA इंडक्टर का वैल्यू है, और हम लोग जानते हैं कि इन केस ऑफ इंडक्टर वोल्टेज इज इक्वल्स टू एल डी आई बाई डी टी, तो उसी को हम लोग लिख रहे हैं एल ए डी बाई डी टी ऑफ आई ए टी। सो ई ए टी यहाँ पे आपका है के ई इंटू ओमेगा एम ऑफ टी, ठीक है, के ई आपका कॉन्स्टेंट रहेगा, ओमेगा एम आपका एंगुलर वेलोसिटी है मशीन का, यस, डीसी मशीन जो कि मोटर की तरह काम कर रहा है, और d बाई डी टी ऑफ ओमेगा टी इट इज इक्वल्स टू द डिफरेंस ऑफ द टॉर्क दैट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क एंड द लोड टॉर्क, दोनों का ये डिफरेंस है, ठीक है, डिवाइडेड बाई जे ई क्यू, ठीक है, जे ई क्यू आपका इनर्शिया है, लोड इनर्शिया, इक्विवेलेंट लोड इनर्शिया, ठीक है। सो टी एम टी इट इज इक्वल्स टू के टी इंटू आई ए टी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क हमारा फॉर्मूला होता है, इट इज इक्वल्स टू, इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द आर्मेचर करेंट ऑफ द मोटर, ठीक है। सो टी एम टी विथ रिस्पेक्ट टू टाइम डोमेन इट इज इक्वल्स टू के टी, जो कि प्रोपोर्शनल कॉन्स्टेंट है, इंटू आई ए विथ रिस्पेक्ट टू टाइम डोमेन टी। सो दिस विल बी योर इक्वेशन नंबर 8। So JEQ, it is the equivalent load inertia, it is equals to JM by JL. So it is basically the sum of motor inertia and the load inertia, and the damping is neglected, it could be combined with the load torque that is TL. So दोनों का ये summation होता है, motor inertia और load inertia का summation है, और अलग से हम लोग damping नहीं लेते हैं, damping को load torque के भीतर ही इसमें assume किया गया है। यहाँ तक क्लियर है सबको? यस। सो इन द सिम, ओके, सो इन द सिंपलीफाइड प्रोसीजर प्रेजेंटेड हियर द कंट्रोलर इज डिजाइंड टू फॉलो द चेंजेस इन टॉर्क स्पीड एंड पोजीशन रेफरेंस वैल्यू एंड हेंस द लोड टॉर्क इन इक्वेशन 8 इज अज्यूम टू बी एब्सेंट। सो अभी हम लोग एक सिंपल प्रोसीजर देखेंगे, ठीक है, जिसमें कि कंट्रोलर कैसे डिजाइन किया जाता है उसको देखेंगे। तो यहाँ पे जो भी चेंजेस होगा आपका टॉर्क में, स्पीड में, पोजीशन में, पोजीशन के रेफरेंस वैल्यू में, ठीक है, और लोड टॉर्क जो भी इक्वेशन 8 में हमको मिल रहा है, ठीक है, उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। और लोड टॉर्क इक्वेशन 8 में जो लिए हैं उसको हम लोग इसमें एबसेंट ले रहे हैं, ठीक है, इसको हम लोग कंसिडर नहीं कर रहे हैं। So equation 7 and 8, go to the next page, Bhanu. Yes. So equation 7 and 8 can be expressed in Laplace domain as equation number 9, that is the Laplace transform of VAT, it is equals to EAT plus RA plus LDI by, ठीक है, तो उसी को हम लोग इक्वेशन नंबर 9 में हम लोग S डोमेन में लिख रहे हैं, लैपलेस डोमेन में लिख रहे हैं, ठीक है। सो VAS इट इज इक्वल्स टू EAS प्लस RA प्लस S इनटू LA इनटू IAS। सो यहां से IAS निकाल लेंगे,
So it is equals to VAS minus EAS by RA plus S into LA. So EAS यहाँ पे है हमारा K into omega MS. So this will be your equation number 10. Now we know electrical time constant, that is tau E. ठीक है, it is equals to LA by RA. LA आपका इंडक्टेंस है ऑफ द आर्मेचर, आर ए आपका रेजिस्टेंस है ऑफ द आर्मेचर. ठीक है, सो इलेक्ट्रिकल टाइम कॉन्स्टेंट टाउ ई इट इज इक्वल्स टू एल बाई आर हम लोग जानते हैं. सो इन केस ऑफ मोटर इट इज इक्वल्स टू एल ए बाई आर ए. दिस विल बी योर इक्वेशन नंबर 11. सो इक्वेशन 10 कैन बी रिटन इन टर्म्स ऑफ टाउ ई एज इक्वेशन एल ए बाई आर ए जो था उससे जगह हम लोग टाउ ई लिख रहे हैं इक्वेशन 10 में. सो आई ए एस इट इज इक्वल्स टू 1 बाई आर ए by 1 plus S by 1 by tau E into VAS minus EAS. So, यहाँ पे EAS, it is equals to KE into omega MS, omega M in S domain. ठीक है, so this will be your equation number 12. इस equation में जैसे हम लोग क्या किए हैं कि tau E का value लिए हैं. ठीक है, हम लोग यहाँ पे जो आर ए था उसको कॉमन लिए और फाइनली एल ए बाई आर ए के फॉर्म में लिख रहे हैं. एल ए बाई आर ए इट इज इक्वल टू टाउ ई. सो डायरेक्टली इसको टाउ ई के फॉर्म में ला रहे हैं. नाउ फ्रॉम इक्वेशन नंबर 8 अज्यूमिंग लोड टॉर्क टू बी एब्सेंट इन डिजाइन प्रोसीजर. इक्वेशन 8 क्या था, दैट इज डी बाई डी टी ऑफ ओमेगा एम टी इट इज इक्वल टू टाउ ई एम ऑफ टी माइनस टी एल बाई जे ई क्यू. सो इस इक्वेशन का यूज करेंगे और इसमें अज्यूम करेंगे लोड टॉर्क एब्सेंट है डिजाइन प्रोसीजर में. ठीक है, सो ओमेगा एम एस क्या हो जाएगा, ओमेगा एम एस इट इज इक्वल्स टू टी ई एम एस बाई एस इंटू जे ई क्यू. ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टी एल लोड टॉर्क हम लोग कंसिडर नहीं कर रहे हैं डिजाइन प्रोसीजर में. सो टी ई एम एस इट इज इक्वल्स टू के टी इंटू आई ए एस. दिस विल बी योर इक्वेशन नंबर 13. So equation 10 and 13 can be combined and represented in block diagram form of figure 7b. इसके पहले वाला फिगर उसी में जो b वाला पार्ट. ठीक है, तो ये इक्वेशन 10 और 13 को रिप्रेजेंट कर रहा है इक्वेशन 7b. ठीक है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि हमारा सभी कंसिडर हो रहा है एक्सेप्ट द लोड टॉर्क. ठीक है, क्योंकि लोड टॉर्क जो है, लोड टॉर्क आपका वेरी करता है किस तरह का आप लोड लगाएं, किस तरह का एप्लीकेशन लेंगे, इसलिए डिजाइन प्रोसीजर में उसको हम लोग कंसीडर नहीं कर रहे हैं. सिर्फ हम लोग टीएम को कंसीडर कर रहे हैं और जेईक्यू को कंसीडर कर रहे हैं. ठीक है, सो दिस इज अबाउट द मॉडलिंग ऑफ डीसी मशीन एंड द मैकेनिकल लोड. सो इसी में आपका सब इक्वेशन आ गया, क्या क्या इक्वेशन यूज होगा. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज योर कंट्रोलर डिजाइन. So in the controller design, we will discuss simplified design procedure for controller in cascade control structure with the desired objective. ठीक है, so अभी जो हम लोग controller design किए थे वो single controller था. अब क्या करें, बहुत सारे controller लेंगे और एक साथ cascading कर देंगे. Cascading का मतलब क्या होता है कि एक साथ हम लोग एक दूसरे के बाद उसको attach कर रहे हैं. Okay, और जो भी हमारा desired objective था उसको लेके हम लोग चलेंगे और फाइनली हम लोग कैसे उसको डिजाइन करेंगे उसको हम लोग देख रहे हैं. सो कैस्केड कंट्रोल स्ट्रक्चर में हम लोग पीआई कंट्रोलर को देखेंगे. पीआई कंट्रोलर, एनीवन कैन से व्हाट इज पीआई कंट्रोलर, यू हैव, यू मे हैव रीड अबाउट इट इन कंट्रोल सिस्टम, एनीवन. पीआई कंट्रोलर, पीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, प्रोपोर्शनल कंट्रोलर. यस, पी का मतलब प्रोपोर्शनल और आई का मतलब इंटीग्रल. ठीक है, जिस कंट्रोलर में दोनों ऑपरेशन हो, प्रोपोर्शनल और इंटीग्रल, इट विल बी अ पीआई कंट्रोलर. ठीक है, कभी कभी हम लोग देखते हैं पीआईडी कंट्रोलर भी होता है. तो पीआईडी का मतलब हो गया प्रोपोर्शनल इंटीग्रेशन डिफरेंस डेरिवेटिव होता है. यस, सो पीआईडी कंट्रोलर उसको कहते हैं. अगर सिंगल कंट्रोलर में अगर प्रोपोर्शन आए तो वो पी कंट्रोलर होगा. अगर पी आई आए प्रोपोर्शन इंटीग्रल, इट विल बी पी आई कंट्रोलर. अगर प्रोपोर्शनल आए, इंटीग्रल आए और डेरिवेटिव भी हो, तीनों एक ही कंट्रोलर में, देन इट विल बी कॉल्ड पी आई डी कंट्रोलर. सो इस केस में हमारा जो अभी कंट्रोलर का डिजाइन है उसमें हमको सिर्फ पी आई कंट्रोलर का ही जरूरत पड़ेगा. सो विल डिस्कस अबाउट इट.
सो मोशन कंट्रोल सिस्टम ऑफ एन यूटिलाइज अ प्रोपोर्शनल इंटीग्रल कंट्रोलर. ठीक है, मोशन कंट्रोल सिस्टम मीन्स एनी थिंग विच इज मूविंग. ठीक है, रोटेटिंग मूविंग. ठीक है, उस तरह कंट्रोल सिस्टम में हमें ज्यादातर हम लोग प्रोपोर्शनल इंटीग्रल कंट्रोलर का यूज करेंगे. दैट इज शोन इन फिगर 8. गो टू फिगर 8. यस, सो फिगर 8 में देख सकते हैं इट इज अ प्रोपोर्शनल इंटीग्रल कंट्रोलर. यहाँ पे प्रोपोर्शनल भी हो रहा है, इंटीग्रल भी हो रहा है. ठीक है, सो द इनपुट टू द कंट्रोलर इज द एरर. आप देख सकते हैं इसमें आपका एरर जो आ रहा है, दैट इज इनपुट टू द कंट्रोलर. सो एरर इन लैपलेस डोमेन ES, इट इज इक्वल टू एक्स स्टार एस माइनस एक्स एस. ठीक है, सो एक्स स्टार एस आपका इनपुट फाइन जो एकदम इनिशियल इनपुट था. ठीक है, और एक्सेस हमारा फीडबैक होके आउटपुट आ रहा है. ठीक है, तो दोनों का डिफरेंस हमारा एरर देगा इन लैपलेस डोमेन ES. सो इट इज बेसिकली डिफरेंस बिटवीन द रेफरेंस इनपुट एंड द मेजर्ड आउटपुट. अभी जैसे बात किए, सो इन फिगर 8 द प्रोपोर्शनल कंट्रोलर प्रोड्यूसेस एन आउटपुट प्रोपोर्शनल टू द एरर इनपुट. सो फिगर 8 में आपका प्रोपोर्शनल कंट्रोलर क्या कर रहा है, इट प्रोड्यूसेस एन आउटपुट प्रोपोर्शनल टू द एरर इनपुट. जो भी आपका एरर था उसके प्रोपोर्शनल में आपका आउटपुट दे रहा है. ये आपका प्रोपोर्शन कंट्रोल का काम होगा. ठीक है, तो इसका इक्वेशन आएगा VC of T. मतलब C आपका डिनोट कर रहा है कंट्रोलर का वोल्टेज. ठीक है, V आपका वोल्टेज है, C कंट्रोलर को डिनोट कर रहा है, और P मतलब प्रोपोर्शनल. ठीक है, तो प्रोपोर्शनल वोल्टेज ऑफ द कंट्रोलर. ठीक है, इन द S डोमेन और लैपलेस डोमेन इट इज इक्वल्स टू KP, इट इज अ प्रोपोर्शनली कॉन्स्टेंट. ठीक है, इनटू ES, ES आपका एरर इन लैपलेस डोमेन. सो दिस विल बी योर इक्वेशन नंबर 14. KP इज द प्रोपोर्शनल कंट्रोलर गेन. सो कैस्केड कंट्रोल रिक्वायर्स दैट द बैंडविड्थ. ठीक है, बैंडविड्थ मतलब कितना रेंज में वो काम करेगा, या फिर स्पीड ऑफ रेस्पॉन्स इंक्रीज टूवर्ड्स द इनर लूप. ठीक है, कैस्केड कंट्रोलर में वो क्या करते हैं, बेसिकली जो भी इसका बैंडविड्थ होगा कंट्रोलर का या फिर स्पीड ऑफ रेस्पॉन्स जो होगा, ये इंक्रीज करे टूवर्ड्स द इनर लूप. इनर लूप के तरफ ये इंक्रीज करे विद द टॉर्क लूप बींग द फास्टेस्ट एंड द पोजिशन लूप बींग द स्लोएस्ट. ठीक है, सो फिगर में आप देख सकते टॉर्क लूप यहाँ पे लाइक हमारा आप बोल सकते हैं कि कन्वेयर बेल्ट की तरह जहाँ सिस्टम हो, जिस तरह जहाँ पे इस तरह का लाइक पैकेजिंग हो या फिर सब ऑटो पार्ट्स का जहाँ पे असेंबलिंग हो. ठीक है, उस जगह पे हम लोग इसका यूज़ करते हैं. ठीक है, तो ये एक बहुत पॉपुलर कंट्रोलर है आपका इंडस्ट्री में. ठीक है, तो इट इज़ नोन एज द कैस्केड कंट्रोल स्ट्रक्चर. नाउ योर नेक्स्ट टॉपिक इज योर स्टेप्स इन डिजाइनिंग द फीडबैक कंट्रोलर. अब जो फीडबैक कंट्रोल हम लोग देखे, ठीक है, उसको क्या कैसे डिजाइन करेंगे, हर एक स्टेप्स को हम लोग देखेंगे स्टेप बाय स्टेप कैसे ये होता है. सो मोशन कंट्रोल सिस्टम मस्ट रिस्पॉन्ड टू लार्ज चेंजेस इन डिजायर्ड और रेफरेंस वैल्यू ऑफ टॉर्क स्पीड एंड पोजिशन. मोशन कंट्रोल सिस्टम मूविंग कंट्रोल सिस्टम इट शुड रेस्पॉन्ड टू लार्ज चेंजेस इन द डिजायर्ड और रेफरेंस वैल्यू ऑफ द टॉर्क स्पीड ऑफ पोजिशन. ठीक है, सो जो भी कंट्रोल सिस्टम हम लोग बना रहे हैं उसको क्या होना चाहिए, इट शुड रेस्पॉन्स. ठीक है, टू लार्ज चेंजेस फ्रॉम द डिजायर्ड वैल्यू. कोई भी डिजायर्ड वैल्यू चाहिए, सपोज हमें स्पीड जो चाहिए वो दैट शुड बी इक्वल टू 5 मीटर पर सेकेंड. ठीक है, बट एक्चुअली हमें मिल रहा है 3 मीटर पर सेकेंड और इट इज मे बी मोर देन 5, मे बी इट इज 7 मीटर पर सेकेंड. ठीक है, सो जो मोशन कंट्रोल सिस्टम इट शुड रिएक्ट. ठीक है, जो भी चेंजेस हो रहा है उसको कैसे बढ़ाएंगे या कैसे कम करेंगे, इसको कंट्रोल सिस्टम में ऐसा कंट्रोलर होना चाहिए कि इसको ये एडजस्ट कर सके. ठीक है, दे मस्ट रिजेक्ट लार्ज अनएक्सपेक्टेड लोड डिस्टर्बेंस. कोई भी फ्लक्चुएशन आ रहा है लोड में, ठीक है, उसको ये रिजेक्ट करना चाहिए. फॉर लार्ज चेंजेस द ओवरऑल सिस्टम इज नॉन लीनियर जनरली. ठीक है, लार्ज चेंज के लिए ओवरऑल सिस्टम लोग जानते हैं इट इज नॉन लीनियर. ठीक है, ये प्रोपोर्शनल नहीं रहता है. एडिशनल नॉन लीनियरिटी इज इंट्रोड्यूस्ड बाय वोल्टेज एंड करंट लिमिट इम्पोज्ड बाय पावर प्रोसेसिंग यूनिट एंड द मोटर.
ठीक है। सो मान लीजिए हमें कुछ कुछ जगह नॉन लीनियर सिस्टम चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, वोल्टेज और करंट लिमिट फिक्स कर देते हैं, ठीक है, कि इतना वोल्टेज से ऊपर हुआ तो आपका जो प्रोपोर्शनलिटी वाला जो ये है, ठीक है, लीनियरिटी वाला जो रूल है वो फॉलो नहीं हो। ओके, सो एडिशनल नॉन लीनियरिटी इज इंट्रोड्यूस बाय वोल्टेज एंड करंट लिमिट इम्पोज बाय द पावर प्रोसेसिंग यूनिट एंड द मोटर, ठीक है। सो अभी जो पीपीयू हम लोग पढ़े और मोटर दोनों ही आपका उसमें वोल्टेज और करंट लिमिट लगा देते हैं ताकि नॉन लीनियरिटी उसमें आपका आ जाए, ठीक है। फॉलोइंग स्टेप्स आर सजेस्टेड फॉर डिजाइनिंग द कंट्रोलर नोटिंग अबव पॉइंट्स, ठीक है। तो इसी को देखते हुए हम लोग कंट्रोलर डिजाइन कर रहे हैं, ठीक है, इसी सब पॉइंट्स को देखते हुए। सो फर्स्ट स्टेप इज टू अज्यूम दैट अराउंड द स्टेडी स्टेट ऑपरेटिंग पॉइंट, ठीक है, पहला स्टेप है कि अराउंड द स्टेडी स्टेट ऑपरेटिंग पॉइंट near या approach steady state operating point का is input reference changes and the load disturbance slide नहीं दिख रहा है sir, slide दिख रहा है लेकिन उसमें जो आप बोल रहे हैं वो नहीं दिख रहा है। okay भानु I think आपको कैसे नीचे जाना पड़ेगा, scroll कीजिए। तो नहीं है पूरे PDF में भी, आप ऊपर आइए, ऊपर आइए, नेक्स्ट वाले पीडीएफ में जाइए, तो सॉरी ये हाँ नेक्स्ट पीडीएफ में जाइए उसमें मिलेगा आपको। सर आप आज जो सेंड किए ग्रुप में वो दोनों सेम ही पीडीएफ है। नेक्स्ट पीडीएफ, एक मिनट एक मिनट, पीआई कंट्रोलर वाला है क्या आप उसमें? सर था इक्वेशन नंबर 14 तक था उसमें, उसके बाद आप जो बोले वो नहीं था। अच्छा एक मिनट, ओके ओके ठीक, इक्वेशन 14 तक था उसमें, राइट? डिजाइन स्पीड लूप यहां पे तो है, आई थिंक एक पेज मिस हो गया, ठीक है, हमको थोड़ा टाइम दीजिए, दो मिनट हम इसको स्कैन करके देते हैं।
है सबको? सो हम लोग इक्वेशन 14 तक देखे थे कि वहां पे हमारा वोल्टेज हम लोग देखे थे, दैट इज VCPS equals to KP into ES, ठीक है? तो KP यहाँ पे क्या था? It is the proportional controller gain, ठीक है? So now in the torque and speed in torque and speed loops, proportional controller if used alone result in steady state error, ठीक है? अगर टॉर्क और स्पीड लूप अभी हम लोग जो आगे देखने जा रहे हैं उसमें अगर हम लोग सिंपली अगर प्रोपोर्शनल कंट्रोलर यूज करेंगे, ठीक है, तो उससे क्या हो सकता है? आपका स्टेडी स्टेट एरर आ सकता है, ठीक है, इन रिस्पांस टू स्टेडी चेंज इन द इनपुट रेफरेंस, ठीक है? अगर मान लीजिए कुछ भी आपका स्टेप चेंज हो रहा है इनपुट रेफरेंस, ठीक है, तो उसके वजह से आपका स्टेडी स्टेट एरर आ सकता है प्रोपोर्शनल कंट्रोलर में. So they are used in combination with integral controller as discussed. ठीक है, तो इसलिए हम लोग PI controller use करते हैं, proportional integral दोनों एक साथ use करते हैं, ठीक है, ताकि steady state error नहीं आए. So in integral controller that is shown in figure 8, you can see this figure. सबको दिख रहा है figure? Is it visible? Yes sir. Okay. So, इस फिगर में देखिए, द आउटपुट इज प्रोपोर्शनल टू द इंटीग्रल ऑफ द एरर ES इन लैपलेस डोमेन, ठीक है, तो यहाँ जो भी आपका आउटपुट आ रहा है, ठीक है, ये आपका प्रोपोर्शनल हो रहा है टू द इंटीग्रल ऑफ द एरर. एरर आपका ES है, ठीक है, उसका इंटीग्रल हम लोग ले रहे हैं, ठीक है. सो फाइनली इक्वेशन विल बी इक्वल्स टू VCI in S domain, it is equals to KI by S into ES, ठीक है? So this will be your equation number 15. KI आपका integral controller gain है. So such a controller responds slowly because its action is proportional to the time integral of the error, ठीक है? So ऐसा controller आपका slowly responds करेगा because इसका जो action है ये proportional है time integral of the error, ठीक है? The steady state error goes to zero for a step change in input, ठीक है, steady state error इसमें zero हो जाएगा, मान ली अगर कुछ भी input में step change हो रहा है, because the integrator action continues for as long as the error is not zero, ठीक है, जब तक error आपका zero नहीं हो रहा है तब तक integral action चलते रहेगा. In motion control system, the P controller in position loop and PI controller in the speed and torque loop are generally adequate, ठीक है, motion control system में आपका P controller इन द पोजिशन लूप और PI कंट्रोलर इन द स्पीड एंड टॉर्क लूप, ये ज्यादातर में आपका इसी से हो जाता है, ठीक है. सो वी विल नॉट कंसिडर डिफरेंशियल और डी कंट्रोलर. फ्रॉम फिगर 8, VCS इट इज इक्वल्स टू VCPS प्लस VCIS, ठीक है, VCPS हमारा प्रोपोर्शनल कंट्रोलर का वोल्टेज हो गया, ठीक है, और VCIS हमारा इंटीग्रल कंट्रोलर का वोल्टेज हो गया, दोनों का समेशन इट इज इक्वल्स टू द कंट्रोलर वोल्टेज, ठीक है, फ्रॉम फिगर 8. सो बाय यूजिंग इक्वेशन 14 एंड 15, इक्वेशन 14 15 इसके पहले जो हम लोग डिराइव किए 14 एंड 15, द ट्रांसफर फंक्शन ऑफ PI कंट्रोलर इज, यहां से हम लोग ट्रांसफर फंक्शन निकाल लेंगे, तो ट्रांसफर फंक्शन इज इक्वल्स टू आउटपुट बाय इनपुट, सो VCS बाय ES, ठीक है, सो इट इज इक्वल्स टू KP प्लस KIS, ठीक है, सो KIS बाय S इनटू 1 प्लस एस बाय KI बाय KP, यहाँ पे KI बाय S को हम लोग कॉमन ले रहे हैं, सो दिस विल बी योर इक्वेशन नंबर 16. ओके, सो ये था हमारा डिजाइन प्रोसीजर. अभी इसको डिस्कस करना है डिजाइन ऑफ टॉर्क करेंट कंट्रोल लूप, या फिर नेक्स्ट क्लास में करेंगे. अभी डिस्कस करना है सर, 10:50 से क्लास है सौरभ सर का. हाँ, 10 मिनट में हो जाएगा तो कर दीजिए. ओके, सो डिजाइन ऑफ टॉर्क और करंट कंट्रोल लूप, दिस इज द इनर मोस्ट लूप एज इन फिगर 9a यूटिलाइजिंग ट्रांसफर फंक्शन ब्लॉक डायग्राम ऑफ फिगर 7b टू रिप्रेजेंट मोटर लोड कॉम्बिनेशन, फिगर 6c टू रिप्रेजेंट PU
एंड फिगर 8 टू रिप्रेजेंट द पीआई कंट्रोलर. सो फिगर 9A में आपको इनर मोस्ट लूप दिखा रहा है, दैट इज अ टॉप कंट्रोल लूप. सो वी विल गो टू फिगर 9A. ठीक है, फिगर 9A आपका ये है ऊपर वाला. ठीक है, इट इज यूटिलाइजिंग द ट्रांसफर फंक्शन ब्लॉक डायग्राम ऑफ फिगर 7B. फिगर 7B में जो भी हम लोग ब्लॉक डायग्राम ट्रांसफर फंक्शन का देखे थे उसी को यूटिलाइज कर रहा है. तो फिगर 7B इज रिप्रेजेंटिंग द मोटर लोड कॉम्बिनेशन. फिगर 6C, ठीक है, इट रिप्रेजेंट PPU, ठीक है, पावर प्रोसेसिंग यूनिट. एंड फिगर 8 टू रिप्रेजेंट द PI कंट्रोलर. तो ये तीनों फिगर का कॉम्बिनेशन करके हम लोग फिगर 9A बना रहे हैं. ठीक है, दैट इज द इनर मोस्ट लूप, उसको हम लोग टॉप लूप या फिर करंट लूप भी कहते हैं. इन परमानेंट मैग्नेट DC मोटर इन विच φF इज कॉन्स्टेंट. φF आपका फील्ड फ्लक्स है. ठीक है, तो परमानेंट मैग्नेट DC मोटर में आपका फील्ड फ्लक्स कॉन्स्टेंट होता है. ठीक है, तो करेंट एंड टॉर्क आर प्रोपोर्शनल टू ईच अदर. करेंट और टॉर्क आपका इस केस में दोनों ही प्रोपोर्शनल होगा. ठीक है, रिलेटेड बाई द टॉर्क कॉन्स्टेंट KT. ठीक है, सो करेंट आप बोल सकते हैं इट इज इक्वल टू KT इंटू टॉर्क इंटू योर टॉर्क. ठीक है, KT आपका टॉर्क कॉन्स्टेंट है. सो वी विल कंसिडर द करेंट टू बी द कंट्रोल वेरिएबल बिकॉज इट इज मोर कन्वीनियंट टू यूज. ठीक है, तो हम लोग यहाँ कंसिडर करेंगे करेंट को ही रिप्रेजेंट करना क्योंकि कंट्रोल वेरिएबल के हिसाब से, बिकॉज ये ज्यादा कन्वीनियंट है एज कम्पेयर टू द टॉर्क. As can be seen that there is a feedback in the current loop from the output speed. ठीक है, हम लोग देख सकते हैं कि output speed से वहाँ पे current loop का feedback है. This feedback dictates the induced back EMF. ठीक है, तो यहीं से आपका induced back EMF आ रहा है. Neglected TL, TL आपका load torque था and considering current to be output. ठीक है, current को हम लोग output मान रहे हैं. EAS मतलब induced EMF of the armature can be calculated in terms of IAS from figure 9A as EAS it is equals to KT into KE by S into JEQ. ठीक है, KT आपका टॉर्क कॉन्स्टेंट है, E आपका टाइम कॉन्स्टेंट है. ठीक है, और JEQ आपका इक्विवेलेंट इनर्शिया है. ठीक है, IA आपका आर्मेचर का करेंट है. ठीक है, so EAS it is equals to KT into KE by S into JEQ into IAS. so from figure 9A can be drawn as figure 9B. ठीक है, तो इसी इक्वेशन का यूज करते हुए हम लोग फिगर 9B ड्रॉ करेंगे. as the feedback term depends inversely on inertia JEQ. आपका फीडबैक जो टर्म है वो आपका इनवर्सली डिपेंड करेगा इनर्शिया JEQ के. assuming inertia is sufficiently large, inertia को अगर मान लीजिए हम लोग सफिशेंटली लार्ज लेते हैं. ठीक है, टू जस्टिफाई नेग्लेक्टिंग द फीडबैक इफेक्ट, ताकि फीडबैक इफेक्ट को नेग्लेक्ट कर पाए, ब्लॉक डायग्राम इज सिंप्लीफाइड एज इन फिगर 9C. ठीक है, तो इससे आपका सिंप्लीफाइड ब्लॉक डायग्राम आएगा. ठीक है, दैट इज शोन इन फिगर 9C. सो फिगर 9B हमारा इक्वेशन इसके पहले जो निकाले उससे आया. ठीक है, फिगर 9C और सिंप्लीफाई किए. ठीक है, फीडबैक इफेक्ट को निग्लेक्ट करें तो इससे आपका आ रहा है. द करेंट कंट्रोलर इन फिगर 9C इज PI एरर एम्पलीफायर विद प्रोपोर्शनल गेन KPI. ठीक है, तो यहाँ करेंट कंट्रोल जो यूज किए हैं इट इज अ प्रोपोर्शनल इंटीग्रल एरर एम्पलीफायर है. ठीक है, इन प्रोपोर्शनल टू द गेन KPI एंड इंटीग्रल गेन KI इंटू I. ठीक है, ट्रांसफर फंक्शन इज गिवन इन इक्वेशन नंबर 16. इक्वेशन 16 में ट्रांसफर फंक्शन निकाल चुके थे. द सबस्क्रिप्ट आई रिफर्स टू करेंट लूप. ठीक है, आई यहाँ पे करेंट लूप को दिखा रहा है. द ओपन लूप ट्रांसफर फंक्शन दैट इज GIOL इन लैपलेस डोमेन, इट इज ऑफ द सिंप्लीफाइड करेंट लूप ऑफ फिगर सी, इट इज गिवन बाई GIOL एस इट इज इक्वल्स टू KI इंटू I बाई S इंटू 1 प्लस S बाई KI into I by KP into I into KPWM. ठीक है, into 1 by RA by 1 plus S by 1 by tau E. ठीक है, so पहला जो टर्म है वो हमें PI कंट्रोलर से मिला, दूसरा टर्म PPU से मिला पावर प्रोसेसिंग यूनिट से, और तीसरा टर्म मिल रहा हमें मोटर से. ठीक है, so this will
दिस होल विल बी योर इक्वेशन नंबर 17. सो टू सिलेक्ट गेन कॉन्स्टेंट ऑफ पीआई कंट्रोलर इन करेंट लूप, अ सिंपल डिजाइन प्रोसीजर विच रिजल्ट इन फेज मार्जिन ऑफ 90 डिग्री इज सजेस्टेड एज फॉलोज. सो ये वाला पार्ट को हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे. इक्वेशन 17 तक रहने देते आज. एनी क्वेश्चन अप टू इक्वेशन 17 यू कैन आस्क. एनी क्वेश्चन? नो सर. ओके ओके थैंक यू. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.